बॉयफ्रेंड नॉटी नहीं कर रहा है। नो पैन नो इस तरह बस अपनी बात कर फिर सॉन को क्यों आराम जाते वाली बात नहीं करना है पटकी से आप भी बता मैंने क्या लोड़े मुझे कल नींद नहीं आ रही थी ना। हाँ तो मैं जाता हूँ ना मैं ये कैसे पूरा इस्तेमाल करेगा डब्बे का। एलिफेंटिएसिस पैन साले तेरे पैर देख पहन के लोड़े तेरे से छोटे हैं और चप्पल तो तू पहन जो पूरे खानदान की चप्पल एक बार भी पहनता ही। मैं चप्पल जेड़ी है मैनू वैसे ही वड्डी पाउण दा शौक है। हाँ तेरी तोड़ ते तेनू तोड़ सीधा साइकिल चला हाय बड़ा खेड़ गा ओए हाय हाय साले पूरी चला ना इतना चला पहले मैं चलाऊंगा मैं पैन खड़े ऐसे चलेगी भैन के लोड़े अब आगे और मेरे लन्नू क्या मैं जो साइकिल में तेरे पिछला गया ना मार सकते ओए भैन चोद साले कोई ना तो कैसे राजे मोहन देखे तेरे सामने जो सादा ट्रेन खुलता है। हेलो ओके टाटा बाय बाय बैग देख पे जो इधर चलाना पड़ा रहा है अपने छोटा चलाना ले ले नहीं बड़ा वाला बड़ा दे दे चलाना दे सारे को मेरा छोटा ही है ना साले पिंक लॉलीपॉप लिक मी लाइक अ लॉलीपॉप क्या के मेरे क्या के तू भैन की चूत डराਉਂਦਾ ही रहा कर सन अबे जाने लगे वहां पे। अच्छा ये एक्सरसाइज के लिए जिम है वो ये इनके अंदर डंबल पड़े हैं ये जो ये है ना गोल गोल में डंबल है चेन निकालती शीतल नु ले आंदा यार मां तो वो तैयार ही आन तू ही मां चदाई ही वैसे कौन ऐसे दो कपल है सोनल और ये वो मैं वीडियोग्राफर मेरा नाम वो अपना सपना बने जी और हम लोग जो दरवाजा बंद कुछ भी करते ऑब्वियसली लाइट भी बंद कर देते ना करो ए लाइट ऑन कर ऑसम है।